हाँ बेटा बोल। मुझे सुबह 6 बजे उठा देना है, मेरे को पढ़ना है, कल मेरे टेस्ट है। 6 बजे उठाना है तुझे तो मैं 6 बजे तुझे उठा दूंगी, ठीक है? पक्का 6 बजे उठा देना। तूने मुझे एक बार बोला ना तो मैं तुझे उठा दूंगी, मतलब उठा दूंगी, वो भी 6 बजे, ठीक? ओके मम्मी। उठ जा बेटा, 6 बज गए हैं। उठ जा, टाइम हो गया, तुझे पढ़ने जाना है, तेरे को पता है ना, तेरे टेस्ट है। उठ जा, थोड़ी देर सोना तो ना मम्मी, थोड़ी देर। उठ जा, टाइम तो देख क्या हो गया है। अरे यार मैं थोड़ी देर। उठ जा, 6 बज गए, चल उठ। हाँ, उठ जा, सुनने नहीं क्या, उठ। 6 बज गए, चल बेटा, 6 बज गए, घड़ी में टाइम देख क्या हो रहा है। कुछ मुंह में घुसेड़ा, उसके बाद गले को उधेड़ के नाक से